नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम लकी कुमार है। आप मेरे चैनल लकी में बने हुए हैं। अगर आपने अभी तक मेरे चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज मेरे चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन प्रेस कर दीजिएगा। दोस्तों मैं आज आपको बताने वाला हूँ कि एडीनियम सस्ते में कहाँ से खरीदे। मैंने ये एडीनियम और परचेज किया, 100 प्लांट मैंने और परचेज किया। सेलर का नंबर ये है, रिसेप्शन में भी मिल जाएगा और स्क्रीन पे भी शो कर रहा होगा, आप जाके ले सकते हैं। एडीनियम फैक्ट्री से मैंने 100 एडीनियम मंगवाया, तो आज मैं इसी को अनबॉक्सिंग करने वाला हूँ। पैकिंग तो काफी अच्छा है। अब हम इसे अनबॉक्स करते हैं, तो चलिए शुरू करते हैं। तो ये बॉक्स है और मैं इस साइड से इसे खोलता हूँ। बॉक्स तो काफी अच्छा पैक किया इन्होंने। देखते हैं हमारा प्लांट कैसा है। ये काफी बड़ा है, ये 10 केजी का है। 100 प्लांट मुझे शिपिंग लेके कुछ 12-13 हजार प्लांट मिले। ये मैं अपने लिए नहीं मंगाया हूँ, ये मेरे यहाँ पे एक नर्सरी है, उन्होंने ही बोला था कि ऑर्डर कर दीजिए। ये उनका प्लांट है। इसमें से मैं कुछ गिव अवे करूंगा क्योंकि उन्होंने मुझे कुछ गिफ्ट भी दिया है। तो इसे हम निकालते हैं प्लांट को अच्छी तरीके से। तो ये मैं प्लांट निकाल लिया। तो अब हम इसे खोलते हैं। रस्सी बना हुआ है पैकिंग का, तो कुछ जवाब ही नहीं है। ये रस्सी बना हुआ है यहाँ से, तो हम उसे खोल देते हैं। ये बना हुआ है कुछ टाइट से, तो ये मुझे 5 दिन में डिलीवर हो गया इंडिया पोस्ट के थ्रू। मैंने रस्सी खोली, अब हम प्लांट। वाओ, पैकिंग तो काफ़ी अच्छा है। ये अब है, ये मैंने फंगिसाइड मंगवाया था 100 ग्राम का। ये मैंने फंगिसाइड भी मंगवाया था, तो मुझे ये कुछ 100 रुपए का आसपास पड़ा। तो ये फंगिसाइड हम रखते हैं अलग। अब हम अपने प्लांट को निकालते हैं। तो ये हमारा एक प्लांट है, इस साइज का प्लांट है, 1.5 साल का। तो हम सारे के सारे निकाल के आपको हम दिखाते हैं। तो दोस्तों मैंने 100 प्लांट निकाल दिया, काफी अच्छे से पैक किया हुआ था, रबर था। और ये मैंने फंगिसाइड मंगवाई, मुझे 100 रुपए का मिला और इतना रबर निकला। इसकी कॉर्डेक्स उससे हल्की सी बस छोटी है और प्राइस भी कम है उससे प्राइस कम है। इसकी प्राइस आपको पड़ेगा 110 रुपए पर प्लांट पड़ेगा। कोई 115 का भी है। ये प्लांट देख सकते हो कितने अच्छे से है, डबल ग्राफ्टिंग है, कोडेक्स भी ज्यादा है। कोई छोटे भी प्लांट है, वो कलर के ऊपर है। मैंने 100 प्लांट परचेज किया था 13,000 का। वो नर्सरी वाले कॉस्ट दिए थे मुझे, जिसमें से 90 प्लांट वो ले जाएंगे और 10 प्लांट मुझे दिया। तो 10 प्लांट का मैंने गिव अवे किया है। मैं गिव अवे का रूल बता देता हूँ। फर्स्ट विनर को मिलेगा 2 प्लांट, सेकंड को मिलेगा 1 प्लांट, थर्ड को भी मिलेगा 1 प्लांट। मैं आपको इंडिया पोस्ट थ्रू सेंड कर दूंगा प्लांट। इस वीडियो के 15 दिन बाद आपको प्लांट का रिजल्ट आ जाएगा मेरे चैनल पे। तो उसके लिए क्या करना है, सबसे पहले मेरे चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन प्रेस कर दीजिए। और इस वीडियो पे 60 लाइक जाना चाहिए। 60 लाइक के बाद अच्छा से कमेंट रिसेप्शन बॉक्स में छोड़ दें, तो मैं 3 विनर चूज करके 15 दिन बाद पोस्ट कर दूंगा। अगर आप बाई करने भी इंटरेस्ट हैं तो सेलर का नंबर रिसेप्शन में है और स्क्रीन पे भी शो कर रहा है, तो आप जाकर बाई कर सकते हैं। तो अगर आपको ये मेरा वीडियो पसंद आएगा तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक कर दीजिए फ्रेंड्स, और पार्टिसिपेट करें जरूर गिव अवे में। तो अगले वीडियो में क्या था, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।